dear students, how are you? I hope we all are healthy. This is your first AB assignment of physics of grade 10th. In this assignment, I will explain the first chapter, that is force. So come to the first chapter. Chapter number 1 is force. This chapter is divided into three parts. First part of this chapter is movement of a force and equilibrium. In this chapter, we will discuss about the force, movement of force and equilibrium. So let's start. In class 9, we have read that a force when applied on a rigid body can only cause motion in it, while when applied on a non-rigid body can cause both a change in its size or shape and motion. In a quantitative way, force applied on a body is defined as the rate of change in its linear momentum, that is F equal to dp by dt or d equal to mv by dt. Force is a vector quantity and its SI unit is newton or kilogram force, where 1 kilogram force equal to gn if g is the acceleration due to gravity at that place. सो हमने क्लास 9th में बेटा पढ़ा होगा, आपने पढ़ा है कि अगर हम किसी रिजिड बॉडी पर फोर्स अप्लाई करते हैं तो उसमें अकेला मोशन होता है, अगर किसी हम नॉन रिजिड बॉडी में हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो उस पर क्या चेंज है, उसकी शेप में भी चेंज आता है, साइज में भी चेंज आता है, वो मोशन में भी आ जाते हैं. फोर्स अप्लाइड ऑन अ बॉडी इज डिफाइंड एज, बेटा फोर्स को हम कैसे डिफाइन करते हैं, फोर्स इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ इट्स लीनियर मोमेंटम. आपने न्यूटन का सेकंड लॉ सुना है, न्यूटन का सेकंड लॉ कहता है क्या होता है, रेट ऑफ चेंज ऑफ फोर्स इज डायरेक्टली द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द फोर्स अप्लाइड. सो F इक्वल टू dp बाय dt बिकॉज वी डिनोट द मोमेंटम विद p बट p इक्वल टू mv, मोमेंटम इज इक्वल टू मास इनटू वेलोसिटी. एंड put this value in equation 1, F equal to dmv by dt, where m is constant, mass is constant. So dv by dt, what is the value of dv by dt? Rate of change of velocity is equal to acceleration. So F equal to ma. The unit of force is newton. Next, come on the point A, movement of a force and equilibrium. हम पढ़ेंगे movement of force and equilibrium. बेटा क्या होता है? 1.1 article is translational and rotational motions. Translational and rotational motions क्या होते हैं बेटा? A rigid body when acted upon by a force can have two kinds of motion. अगर हम किसी rigid body पर क्या है करते हैं, force apply करते हैं, तो उसके दो तरह के इसमें motion आते हैं. कौन-कौन से? First one is linear or translational motion and second one is rotational motion. It is clear from the name. First is linear and second is rotational. So let me discuss about the linear or translational motion. First is linear or translational motion. When a force acts on a stationary rigid body which is free to move, the body starts moving in the straight path in the direction of force. This is called linear or translational motion. For example, on pushing a ball lying on a floor, it begins to move. अब बेटा क्या होता है लीनियर और ट्रांसलेशनल मोशन, अगर हम किसी स्टेशनरी कोई ऑब्जेक्ट है, स्टेशनरी रिजिड बॉडी है, उस पर हम विच इज फ्री टू मूव, जो पाइवट नहीं है, फ्री टू मूव है, ठीक है, मीन्स दिस इज अ पेंसिल, दिस इज फ्री टू मूव. इफ वी अप्लाई अ फोर्स ऑन द पेंसिल, इट स्टार्ट्स मूविंग, राइट, ठीक है, इट स्टार्ट्स मूविंग इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, दिस इज कॉल्ड ट्रांसलेशनल ऑफ लीनियर मोशन. फॉर एग्जाम्पल, व्हेन अ बॉल इज पुशिंग ऑन पुशिंग अ बॉल लाइंग ऑन अ फ्लोर, अगर कोई बॉल फ्लोर पर पड़ी है, उसे हम पुश करेंगे तो वो कहेंगे इट बिगिंस टू मूव. अब बेटा रोटेशनल मोशन, इट इज क्लियर फ्रॉम देयर नेम, जो रोटेट करते हैं. लीनियर, इट्स क्लियर फ्रॉम देयर नेम, जो लाइन में, सीधी लाइन में जाएंगे, मतलब इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, दैट इज कॉल्ड लीनियर और ट्रांसलेशनल मोशन. नेक्स्ट बेटा रोटेशनल मोशन क्या होता है, इफ अ बॉडी इज पाइवोटेड एट ए पॉइंट and the body is and the force is applied on the body at a suitable point, it rotates the body about the axis passing through the pivoted point. This is the turning effect of the force, and the motion of the body is called rotational motion. अगर कोई बॉडी पाइवट है एक पॉइंट पर और उस पर हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं किसी सुटेबल पॉइंट पर, तो वो रोटेट करेगी अबाउट द एक्स,
एक्सिस पासिंग थ्रू द पाइवट पॉइंट, ठीक है, अपनी एक्सिस के द्वारा वो क्या करेगी, रोटेट करना शुरू कर देगी. दिस इज द टर्निंग इफेक्ट ऑफ द फोर्स. इसे हम क्या बोलते हैं, टर्निंग इफेक्ट ऑफ फोर्स. एंड द मोशन ऑफ बॉडी को हम क्या बोलेंगे, जो सी मोशन आता है वो कौन सा आता है, रोटेशनल मोशन. फॉर एग्जाम्पल, इफ अ व्हील इज पाइवटेड एट इट्स सेंटर, ठीक है, अगर हम किसी व्हील को पाइवट करते हैं उसके सेंटर से, एंड अ फोर्स इज अप्लाइड टेंजेंटली, अगर हम उस पर टेंशन की तरह फोर्स, टेंजेंटली फोर्स अप्लाई करें उसके रिम पर, द व्हील रोटेट अबाउट द सेंटर, अपने सेंटर के अबाउट क्या करेगा, रोटेट करेगा. ऐसे व्हील रोटेट करता है ना, अबाउट द सेंटर. सिमिलरली व्हेन अ फोर्स इज अप्लाइड नॉर्मली, अगर हम फोर्स अप्लाई करेंगे नॉर्मली ऑन द हैंडल ऑफ द डोर, अगर आपने डोर देखा है, अगर हम डोर पर अगर फोर्स लगाते हैं, डोर क्या होता है, पुश, डोर क्या होता है, मूव होता है ना, अगर हम डोर को पुश करते हैं, डोर बिगिंस टू रोटेट अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू द हिंजिस ऑन विच द डोर रेस्ट, ठीक है, डोर जो हिंजिस होते हैं, पंजाबी में हम कहते हैं कब्जे होते हैं, जो कब्जे होते हैं डोर्स पर रेस्ट करते हैं, अगर हम क्या करेंगे डोर के हैंडल पर फोर्स लगाते हैं तो डोर क्या करना है, मूव करना शुरू कर देते हैं अबाउट दी हिंजिस, ठीक है, हिंजिस के अबाउट क्या करना है, हिंजिस इज अ फिक्स पाइवटेड पॉइंट, उसके द्वारा क्या करना शुरू कर देते हैं, रोटेट करना शुरू कर देते हैं. क्लियर? तो क्लियर, लीनियर एंड लीनियर और ट्रांसलेशनल एंड रोटेशनल मोशन. नेक्स्ट आर्टिकल नंबर 1.2, मूवमेंट ऑफ टर्निंग इफेक्ट ऑफ अ फोर्स. अब टर्निंग इफेक्ट ऑफ अ फोर्स का क्या होगा, कंसिडर अ बॉडी विच इज पाइवटेड एट दिस पॉइंट ओ, ठीक है, अगर एक हमने बॉडी कंसिडर कर ली जो ओ पॉइंट पे क्या है, पाइवट है, ठीक है, फिक्स्ड है, इफ अ फोर्स एफ इज अप्लाइड हॉरिजॉन्टली ऑन द बॉडी विद इट्स लाइन ऑफ एक्शन इन द डायरेक्शन ए पी एज शोन इन द फिगर 1.3, द फोर्स अनेबल टू प्रोड्यूस लीनियर मोशन ऑफ द बॉडी इन इट्स डायरेक्शन बिकॉज द बॉडी इज नॉट फ्री टू मूव, बट दिस फोर्स टर्न्स और रोटेट द बॉडी अबाउट द वर्टिकल एक्सिस पासिंग थ्रू द पॉइंट ओ इन द डायरेक्शन शोन बाय द एरोज, दैट इज द फोर्स रोटेट्स द बॉडी एंटी क्लॉकवाइज. नाउ वी विल कंसिडर अ बॉडी, हमने एक बॉडी कंसिडर की जो उसको हमने पी ओ पॉइंट से क्या कर दिया, पाइवट, मीनिंग ऑफ पाइवट हमने उसे कर दिया फिक्स कर दिया, ठीक है, अगर हम उस पर हॉरिजॉन्टली फोर्स अप्लाई करते हैं, कोई अप्लाई अ फोर्स हॉरिजॉन्टली, ए पी इज द लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स, देन द बॉडी इज अनेबल टू प्रोड्यूस लीनियर मोशन, बॉडी लीनियर मोशन प्रोड्यूस नहीं करेगी. वाई द बॉडी विल नॉट प्रोड्यूस द लीनियर मोशन, बिकॉज द बॉडी इज नॉट फ्री टू मूव, इट इज पाइवटेड एट द सेंटर ना, बट दिस फोर्स टर्न्स द बॉडी, ठीक है, इसमें क्या होगा, रोटेशनल मोशन होगा क्योंकि वो बॉडी पाइवट है, वो क्या करेगी, बट दिस फोर्स टर्न्स द बॉडी अबाउट द वर्टिकल एक्सिस पासिंग थ्रू द पॉइंट ओ, ठीक है, उस बॉडी को क्या करेगी, रोटेट कर देगी अबाउट द वर्टिकल एक्सिस जो ओ पॉइंट में फिक्स पॉइंट से पास हो रहा है, ठीक है, थ्रू द पॉइंट ओ इन द डायरेक्शन शोन बाय द एरोज, दैट इज फोर्स रोटेट द बॉडी एंटी क्लॉकवाइज, राइट, उसका मोशन क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज, उसकी डायरेक्शन होगी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. नेक्स्ट, फैक्टर्स अफेक्टिंग द टर्निंग ऑफ अ बॉडी, फैक्टर्स अफेक्टिंग द टर्निंग ऑफ अ बॉडी, the turning effect of a force on a body depends upon the following two factors, kis kis factor par beta turning effect depend karta hai, let's we see the magnitude of the force applied and the perpendicular distance of the line of action of the force from the axis of rotation or pivoted point, kis par the magnitude of force applied, jitni hum force applied karte hain us par, aur next is the perpendicular distance of the line of action, jitna usme kya hai perpendicular distance hai us par depend karta hai, theek hai, these are the two factors on which the turning effect of a body depend. Next, indeed the turning effect on a body depends on the product of both the above stated factor, this product is called movement of फोर्स और टॉर्क, अगर हम इन दो फैक्टर्स के प्रोडक्ट कर देते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हमारे पास क्या आते हैं, मूवमेंट ऑफ फोर्स, जिसे हम क्या बोलते हैं, टॉर्क भी बोलते हैं. दस द बॉडी रोटेट्स ड्यू टू द मूवमेंट ऑफ फोर्स अबाउट द पाइवटेड पॉइंट, ठीक है, बॉडी कैसे रोटेट करती है,
अबाउट द पाइवोटेड पॉइंट, ठीक है, मूवमेंट ऑफ फोर्स अबाउट द पाइवोटेड पॉइंट, इन अदर वर्ड्स द टर्निंग इफेक्ट ऑन द बॉडी अबाउट एन एक्सिस इज ड्यू टू द मूवमेंट ऑफ फोर्स अप्लाइड ऑन अ बॉडी, ठीक है, जो टर्निंग इफेक्ट ऑन अ बॉडी अबाउट एन एक्सिस, जो टर्निंग इफेक्ट होता है बॉडी का अबाउट एन एक्सिस ड्यू टू द मूवमेंट ऑफ फोर्स अप्लाइड ऑन द बॉडी, ठीक है. नेक्स्ट मेजरमेंट ऑफ द फोर्स, मेजरमेंट ऑफ मूवमेंट ऑफ फोर्स और टॉर्क, ठीक है, हम मूवमेंट ऑफ फोर्स को टॉर्क भी बोलते हैं, ठीक है. द मूवमेंट ऑफ फोर्स, अब बेटा मूवमेंट ऑफ फोर्स की डेफिनेशन क्या है, मैंने बताया ना, अगर हम ऊपर ले दो फैक्टर फैक्टरिंग द टर्निंग इफेक्ट, इन दो फैक्टर्स अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास क्या आ जाता है, टर्निंग इफेक्ट ऑफ फोर्स, सॉरी मूवमेंट ऑफ फोर्स, द मूवमेंट ऑफ फोर्स इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स, ठीक है, प्रोडक्ट का मतलब मल्टीप्लाई प्रोडक्ट ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स एंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ द लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन, ठीक है, किस किस का हम मल्टीप्लाई करेंगे, मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स जितनी हमने फोर्स अप्लाई की एंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो उसमें है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ द लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन, राइट. नेक्स्ट इज इन फिगर 1.3, जो ऊपर हमने फिगर देखा उसमें क्या है बेटा, एफ इज द फोर्स अप्लाइड एंड ए पी इज द लाइन ऑफ एक्शन, ठीक है, फोर्स का क्या है, लाइन ऑफ एक्शन एंड ओ पी इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस. लेट मी डिस्कस. इन फिगर 1.3 द लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स एफ इज शोन बाय द डॉटेड लाइन ए पी, राइट, एंड द परपेंडिकुलर ड्रॉन फ्रॉम द पाइवोटेड पॉइंट ओ ऑन द लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स इज ओ पी, ठीक है, जो हमने परपेंडिकुलर डिस्टेंस पाइवोटेड पॉइंट पर ड्रॉ किया हुआ है ओ पी, देयरफॉर मूवमेंट ऑफ फोर्स शोन अबाउट द एक्सिस पासिंग थ्रू द पॉइंट ओ इज इक्वल टू फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ फोर्स फ्रॉम पॉइंट ओ, ठीक है. अब बेटा मूवमेंट ऑफ फोर्स क्या होगा, मूवमेंट ऑफ फोर्स अबाउट द एक्सिस पासिंग थ्रू द पॉइंट ओ, मूवमेंट ऑफ फोर्स क्या होगा, फोर्स जितनी फोर्स हम दे रहे हैं इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ द फोर्स, ठीक है, जितनी हमारी क्या है फोर्स है और जितना उसका क्या है परपेंडिकुलर डिस्टेंस. अब परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है, ओ पी, परपेंडिकुलर डिस्टेंस इज ओ पी, एंड फोर्स कितनी हम अप्लाई कर रहे हैं एफ, सो मूवमेंट ऑफ फोर्स इज इक्वल टू एफ इन टू ओ पी, राइट. नेक्स्ट बेटा यूनिट्स ऑफ मूवमेंट ऑफ फोर्स, अब इसकी यूनिट क्या होंगी, बेटा फोर्स की यूनिट क्या होती है, ऐसे यूनिट ऑफ फोर्स इज न्यूटन एंड ऐसे यूनिट ऑफ डिस्टेंस इज मीटर, राइट. तो सो व्हाट इज द यूनिट ऑफ, ऐसे यूनिट ऑफ मूवमेंट ऑफ फोर्स, लेट वी सी, यूनिट ऑफ मूवमेंट ऑफ फोर्स इज इक्वल टू यूनिट ऑफ फोर्स, जितनी फोर्स की यूनिट होंगे इनटू यूनिट ऑफ डिस्टेंस, सो द एसआई यूनिट ऑफ फोर्स इज न्यूटन एंड दैट ऑफ डिस्टेंस इज मीटर. एसआई यूनिट ऑफ फोर्स की कितने है, क्या है, न्यूटन एंड दैट ऑफ डिस्टेंस इज मीटर, डिस्टेंस का कितना एसआई यूनिट होता है, मीटर, सो दैट द एसआई यूनिट ऑफ मूवमेंट ऑफ फोर्स इज न्यूटन इनटू मीटर. सो मूवमेंट ऑफ फोर्स का कितना होगा, न्यूटन इनटू मीटर, दिस इज एब्रिविएटेड एज एन एम, कैपिटल एन एंड स्मॉल एम. द सीजीएस यूनिट ऑफ मूवमेंट ऑफ फोर्स इज डाइन इनटू सेंटीमीटर. सीजीएस मीन्स सेंटीमीटर ग्राम. सेकंड यूनिट में हम मूवमेंट ऑफ फोर्स को कैसे, उसके यूनिट को हम एक्सप्लेन करते हैं डाइन इनटू सेंटीमीटर. बट इफ द फोर्स इज मेजर्ड इन ग्रेविटेशनल यूनिट, अगर हमने फोर्स को ग्रेविटेशनल यूनिट में मेजर करना हो फिर हम क्या करते हैं, देन द यूनिट ऑफ मूवमेंट ऑफ फोर्स इन एसआई सिस्टम इज केजीएफ, किलोग्राम फोर्स इनटू मीटर, एंड इन सीजीएस सिस्टम द यूनिट ऑफ जीएफ इज सेंटीमीटर. दिस यूनिट्स आर रिलेटेड एज फॉलो. ये यूनिट्स कैसे बेटा रिलेट करती हैं, देखो अगर हम 1 न्यूटन मीटर लेते हैं, 1 न्यूटन मीटर किसके इक्वल होता है, 10^5 डाइन इंटू 10^2 सेंटीमीटर, ठीक है. 1 न्यूटन मीटर इज इक्वल टू 10^5 डाइन इंटू 10^10 स्क्वेयर सेंटीमीटर. इफ वी कंबाइन दिस मीन्स 10^7 डाइन मीटर, दिस मीन्स 1 न्यूटन मीटर इज इक्वल टू 10^7 डाइन सेंटीमीटर, एंड 1 kgf किलोग्राम फोर्स मीटर इज इक्वल टू 9.8 न्यूटन मीटर, ठीक है. 1 किलोग्राम फोर्स किसकी इक्वल होती है, 9.8 न्यूटन मीटर, एंड 1 ग्राम फोर्स इंटू सेंटीमीटर वो किसकी इक्वल होती है, 980 डाइन सेंटीमीटर, राइट. सो नाउ
to the written assignment, assignment number 1, which had already sent to you in the April month, we will discuss few questions of assignment number 1 related to the chapter we read. So first question is, but assignment number 1, exercise 1A, first question is, state the condition when on applying a force, a body has translational motion और रोटेशनल मोशन. अब हमने वो बेटा कंडीशन बतानी है, ठीक है. वो बोल रहे हैं स्टेट की कंडीशन, वो कंडीशन बताओ जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं और बॉडी क्या क्या होता है, ट्रांसलेशनल. कब ट्रांसलेशनल मोशन होता है, कब क्या होता है, रोटेशनल मोशन होता है. ट्रांसलेशनल मोशन कब होता है, मैंने क्या बताया, एक होता है ट्रांसलेशनल, एक होता है रोटेशनल. जब कोई बॉडी फ्री टू मूव है, ठीक है, जब किसी बॉडी पर कोई पाइवट नहीं है, कभी भी किसी पॉइंट से फिक्स नहीं है, इट इज फ्री टू मूव, देन इट प्रोड्यूस अ ट्रांसलेशनल मोशन. इफ व्हेन अ बॉडी इज पाइवटेड एट अ पॉइंट, देन इट प्रोड्यूस रोटेशनल मोशन. ठीक है, ट्रांसलेशनल मोशन कब करेगी, व्हेन अ बॉडी इज फ्री टू मूव, एंड रोटेशनल मोशन व्हेन अ बॉडी इज पाइवटेड एट द पॉइंट, राइट. सो नेक्स्ट बेटा, डिफाइन मूवमेंट ऑफ फोर्स. ठीक है, अब हमने मूवमेंट ऑफ फोर्स को डिफाइन करना है, एंड स्टेट इट्स एसआई यूनिट. अब मूवमेंट ऑफ फोर्स क्या होते हैं, हमने दो फैक्टर्स पढ़े थे ना, फैक्टर अफेक्टिंग द टर्निंग फैक्टर ऑफ बॉडी. वो फैक्टर क्या थे, द मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स अप्लाइड, कितनी मैग्नीट्यूड है, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस. इफ वी मल्टीप्लाई दीज टू फैक्टर्स, मीन्स इफ वी टेक द प्रोडक्ट ऑफ दीज टू फैक्टर, इट इज इक्वल टू द मूवमेंट ऑफ फोर्स विच इज ऑल्सो कॉल्ड टॉर्क. ठीक है, सो लेट्स वी रीड, द मूवमेंट ऑफ फोर्स इज इक्वल टू, किसके इक्वल होता है, प्रोडक्ट ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स इन एंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ द लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन, राइट. ऐसा यूनिट ऑफ मूवमेंट ऑफ, अब उसकी स्टैंडर्ड यूनिट्स क्या होती है फोर्स की, न्यूटन, एंड डिस्टेंस की क्या होती है, मीटर. सो मूवमेंट ऑफ फोर्स इज इक्वल टू न्यूटन मीटर, राइट. नेक्स्ट स्टेट वेदर द मूवमेंट ऑफ फोर्स इज स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी. हम हमने देखना है कि जो मूवमेंट ऑफ फोर्स है वो स्केलर है क्या वेक्टर है. तो सो बेटा, फोर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी. व्हाट इज वेक्टर क्वांटिटी, व्हिच हैज बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, दैट इज कॉल्ड वेक्टर क्वांटिटी. सो मूवमेंट ऑफ फोर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी, राइट. नेक्स्ट स्टेट टू फैक्टर्स अफेक्टिंग द टर्निंग इफेक्ट ऑफ अ फोर्स. हमने दो स्टेट फैक्टर करने, कौन-कौन से होते हैं आपको पता है ना. The turning effect of a force about a point depends on the following two factors. किस दो factors पर depend करता है? First is magnitude of the force applied. जितनी हम क्या कर रहे हैं, force apply कर रहे हैं उसके magnitude पर, and the perpendicular distance of the line of action of the force from the axis of rotation. और उसके क्या करता है, perpendicular distance पर क्या करता है, depend करता है. So which are the two factors? The magnitude of the force applied and the perpendicular distance of the line of action of force from the axis of rotation. Next question is, write the expression for the movement of force about a given axis. ठीक है, हमने उस expression लिखना है कि उसका expression क्या होता है बेटा. Movement of force about a given axis. Movement of force क्या होगा, force into perpendicular distance of the line of perpendicular distance for, sorry, movement of force at about a given axis is equal to force into perpendicular distance of force about the given axis of rotation, right. This is better all about your assignment number 1. In the next AV we will discuss rest of the chapter and rest of the assignments. I hope you all understood the chapter. Thanks and have a nice day.